हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल ऑफ यू। फाइनली ये बात हो रही है बीएसएससी की और ये प्रथम इंटर स्तरीय जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसका यहाँ पे अपडेट है। विज्ञापन के 4 वर्ष बाद पीटी, 7 साल बाद भी टाइपिंग टेस्ट का इंतज़ार। ये क्या हो रहा है? ये मजाकिया अंदाज में ऐसा लग रहा है कि ये फेक है, लेकिन ये पूरी सच्चाई के साथ यही बिहार की वैकेंसी की हाल है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे देख पा रहे हो, बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी 7 वर्ष में भी प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा नहीं कर सका। अब तो देखिए, पंचवर्षीय योजना को भी ये फेल कर दिया और ये सप्तवर्षीय को तो पार कर ही गया, लेकिन ये सप्तवर्षीय में भी ये समाप्त नहीं होने वाला है। अभी आने वाले समय में कितने वर्ष लगेंगे कोई ठिकाना नहीं है अभी। तब सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि आखिर क्या कुछ अपडेट है। आयोग की ओर से भी टाइपिंग टेस्ट व शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जानी है। इस विलंब से छात्रों को आक्रोश है। इसके लिए कई अभ्यर्थी आयोग कार्यालय में प्रदर्शन कर चुके हैं। अब ये आखिर ये लोग कर क्या रहे हैं? इतने साल बीत गए, 7 वर्ष अब बीत गए। 2014 की शायद वैकेंसी है, 14, 6, 20 और 1, 21, तो 7 वर्ष यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। क्या कुछ यहाँ पे है? तो वर्ष 2018 में हुई थी पीटी और 20 में मुख्य परीक्षा, यानी कि 14 के बाद सीधे 4 साल बाद यानी कि 18 में इसका पीटी हुआ था। अब क्या है? बीएसएससी ने 2014 में जारी किया था प्रथम इंटर स्तरीय विज्ञापन और बीएसएससी अब तक पूरी नहीं करा सका है 12,140 कर्मचारियों की नियुक्ति प्रक्रिया। प्रश्न पत्र लीक होने के बाद रद्द की गई थी वर्ष 2017 में हुई पीटी की परीक्षा। ये तो स्वाभाविक है, बिहार में इतना इतना होता रहता है, ये कोई नया बात नहीं है। अब क्या यहाँ पे है, ओम प्रकाश जी का यहाँ पे बयान देख लीजिए। सचिव है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट के लिए सेंटर का चयन हो चुका है। अब ये सुखद खबर होगा उन सभी कैंडिडेट के लिए जो यहाँ पे वेट कर रहे हैं। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए भी पुलिस विभाग एवं वन, पर्यावरण एवं जलवायु विभाग से पत्राचार किया गया है। कोरोना को लेकर परीक्षा पर लगी रोक हटते ही टाइपिंग टेस्ट की तिथि तय कर दी जाएगी। तो स्टेटमेंट तो बहुत बड़ा ही यहाँ पे पॉजिटिव है, लेकिन अब देखिए क्या कुछ होता है, कब तक आपका एडमिट कार्ड वगैरह जो भी पीटी जो भी बाकी है टाइपिंग वो कब तक होता है। लेकिन उम्मीद है जिस प्रकार से स्टेटमेंट है, यदि सब कुछ सही रहा तो जैसे ही एग्ज़ाम लेने की अनुमति होगी उसके 1 आध महीने बाद आपका सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, कब आपका एग्ज़ाम होगा, कब क्या होगा। तो आप लोग बीएसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट बीएसएससी पे आप लोग विजिट करते रहें, जो भी अपडेट होगा वहाँ पे आपको मिल जाएगा और अखबार को देखते रहें प्रतिदिन। थैंक यू।